अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे आप? उम्मीद करता हूँ सब भाई खैरियत से होंगे। दोस्तों, मेरा यूट्यूब चैनल ऐसे टेक्निकल वर्क। आज बात करेंगे एक इस्त्री के बारे में। इस्त्री का अगर थर्मोस्टेट ख़राब हो जाए, अगर घर पे आपकी इस्त्री ऑटोमेटिक काम करना छोड़ जाए तो उसका क्या तरीक़ाकार है। दोस्तों, आप खुद भी ये काम कर सकते हैं। अगर बाज़ार से कराते हैं तो 400-500 रुपये लग जाता है। अगर आप खुद काम ये करते हैं तो 200-250 रुपये में ये काम हो जाता है। तो जो भाई इस काम का शौक़ रखते हैं, इलेक्ट्रिक की फील्ड में जो काम सीखना चाहते हैं, उनसे गुजारिश है वीडियो पूरी देखा करें और चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबा दें ताकि मज़ीद आने वाली वीडियो आप दोस्तों को मिलती रहे। तो दोस्तों, स्टार्ट करते हैं। ये थर्मोस्टेट आप देख सकते हैं, ये जला हुआ है। ये इसके पॉइंट आप देखें, ये जला हुआ है। इसके बाद हम ये सोगो कंपनी का अच्छे वाला थर्मोस्टेट डालेंगे इसके अंदर और आपको इसको फिट करने का तरीका भी बताएंगे कैसे इसके अंदर फिट किया जाता है। तो दोस्तों, ये देख सकते हैं, ये सोगो कंपनी का ये चांदी के पॉइंट होते हैं, ये देख सकते हैं आप। ये अच्छे वाला थर्मोस्टेट है। तो इसके अंदर लगाने का तरीक़ाकार दोस्तों ये आप देख सकते हैं, ये पेज दिया हुआ है। ये पेज हम यहाँ पे इसको लगा के दोस्तों पहले इसका ये पेज ऊपर से खोल लेते हैं हम। इसके साथ ये 2 एक्स्ट्रा भी पेज भी दिए होते हैं दोस्तों। ये सोगो कंपनी का थर्मोस्टेट दोस्तों मैंने बहुत ज़्यादा लगाया, 4-5 साल से इसको इस्तेमाल कर रहा हूँ। इसमें कंप्लेन नहीं आने के बराबर है। तो ये दोस्तों इसकी पीछे वाली प्लेट होती है, इसको हम यहाँ पे रख के इसको थर्मोस्टेट को लगाते हैं। जैसे कि ये पेज है, सेंटर में हम इसको लगाएंगे। तो दोस्तों, ये आप देख सकते हैं थर्मोस्टेट का पेज जो है यहाँ पे ये टाइट हो जाता है और ये इसका टाइट हो चुका है, थर्मोस्टेट लग चुका है। आप दोस्तों, इसका ये वाला पेज है, ये आप देख सकते हैं, ये भी लगाना है क्योंकि थर्मोस्टेट को इस प्लेट के साथ मुंसलिक करना है। मुंसलिक करने के लिए ये पेज लाजमी है। थोड़ा सा इसको लेवल कर लेते हैं। तो दोस्तों, ये आप देख सकते हैं, बड़े बेहतरीन तरीके से ये थर्मोस्टेट हम डाल रहे हैं। ये पेज लग चुका है, ये आप देख सकते हैं। ये थर्मोस्टेट समझेंगे हमने नया डाल दिया। यही चीज़ होती है दोस्तों इस्त्री के अंदर, जो ऑटोमेटिक इसने काम करना होता है, यही चीज़ करती है। अगर अच्छे वाला थर्मोस्टेट पड़ा हो तो साल 1.5 साल आराम से गुजर जाता है। इससे भी अच्छे मिलते हैं लेकिन वो पाकिस्तान में मौजूद नहीं है, वो बहुत अच्छी इस्त्री में पड़े होते हैं। तो दोस्तों, अभी इसके ये वाला ऊपर जो पत्थर लगाते हैं, ये वाला जैसे कि ये मैं लगा रहा हूँ, ये इसका 3 पेज होते हैं, तीनों पेज हम टाइट करेंगे अच्छी तरह से। तो ये लग चुका है। अब दूसरा लगाते हैं, यहाँ पे जो लगना था ये वाला। तो दोस्तों, ये भी लग चुका है। दोस्तों, ये वाला जो पेज लगाया है, ये पीछे वाला पेज था, आगे वाला छोटा पेज था। आगे छोटा ही हम लगाएंगे इसको खोल के। ये देख सकते हैं दोस्तों, ये हमने थर्मोस्टेट भी लगा दिया। इसके ऊपर जो लो है इसका वज़न करने के लिए रखा जाता है, वो भी लगा दिया। अब दोस्तों, सिंपल हमने इसकी ये वाली तार लेनी है।
ये तार लेंगे और इसके ऊपर रख के इसको अति डाल के इसको एडजस्टमेंट करना होता है, इसकी सेटिंग करेंगे इंशाल्लाह ये ओके हो जाएगी। ये थी दोस्तों इसकी पुराने वाली। जैसे कि दोस्तों ये यहाँ पे इसके हमने डाल दिया है, ओके हो गई है। अब इसके हम पेज जो है स्क्रू ये वाले आप देख सकते हैं, इसको हम टाइट करेंगे। अब दोस्तों हम सीरीज़ की मदद से इसको चेक करेंगे इस्त्री काम कर रही है या नहीं कर रही। तो ये आपको हल्की सी पीली लाइट नज़र आ रही होगी, बिल्कुल ओके होगी। ये आप देख सकते हैं सीरीज़ बल्ब है, ये आप देख सकते हैं सीरीज़ बल्ब ग्लो कर रहा है इससे, ये वाला। अब दोस्तों इस्त्री जो चलाएगा वो ऑटोमेटिक ये काम करना शुरू हो जाएगी। तो इस्त्री का दोस्तों यही तरीका होता है, इसको आपने थर्मोस्टेट डालना है, ऑटोमेटिक इसको प्ले करने का यही तरीक़ाकार है। तो अब इसकी हम तार लगाने नहीं है, इस्त्री शॉर्ट चेक करने के लिए सबसे आपने पहले इसके बॉडी के साथ एक तार आपने इस्त्री की ये अंदर वाली साइड पे लगानी है, जैसे कि मैंने लगाई हुई है। एक तार बॉडी के साथ लगा दें, चेक करें इस्त्री शॉर्ट है या नहीं है। तो दोस्तों इस्त्री ओके, शॉर्ट नहीं है इस टाइम। अगर शॉर्ट होती तो सीरीज बल्ब जो है वो चल जाता। दूसरा पेज भी हम इसका सेंटर वाला ये टाइट करेंगे, जैसे कि आप देख सकते हैं ये टाइट हो चुका है। अभी हमने इसका ये लाइट है और ये इसकी तार है, और ये दो चीज़ें रहेंगी। हमने ये लगा के एक तार के साथ हमने इस लाइट को कॉमन कर देना है, जैसे कि ये दोनों मैंने आपस में टच कर दी हैं। और इसको इस तरफ वाला पॉइंट में हमने एक लाइट की तार और एक इस्त्री की 220 वाली तार हमने लगा देनी है, जैसे कि आप देख रहे हैं। ये आप देख सकते हैं साइड पे मैंने लगा दी, एक लाइट की तार है और एक 220 वाली तार। और दूसरी लाइट की जो तार है, दो पॉइंट होते हैं, एक पॉइंट हमने सेंटर वाली तार के साथ लगा देना है। लगा के हम चेक करेंगे आया कि लाइट ग्लो कर रही है कि नहीं कर रही। लाइट का तार का एक सिरा हम सेंटर वाले पॉइंट में लगाएंगे। और जो 220 की तार है उसका एक सिरा हम इस तरफ वाले पॉइंट में लगाएंगे। आप एक इस तरफ वाला पॉइंट खाली है, उस तरफ वाले पॉइंट में हमने ये लगाते हैं। आप देखें लगा के चेक करते हैं कि आया लाइट ग्लो कर रही है कि नहीं कर रही। नहीं करती तो फिर लाइट ख़राब होगी, दूसरी डालेंगे। ये आप देख सकते हैं, ये इस्त्री के तारे लगाने के तरीक़ाकार है, गौर से आप देख लें। अब चेक करेंगे आया कि ये लाइट ग्लो कर रही है, इस्त्री चल रही है कि नहीं चल रही। ओके हो गया दोस्तों, ये आप देख सकते हैं। ये आप इस्त्री की लाइट ग्लो करते हुए देख सकते हैं, ये आपको नज़र आ रही होगी। इस्त्री ओके होगी। अभी इसको हम कवर लगाएंगे, बंद करेंगे। और इस्त्री शॉर्ट भी नहीं है, ये मैं हाथ भी लगा रहा हूँ, सीरीज पे भी टेस्ट कर लिया है, इस्त्री बिल्कुल ओके हो गई है। ये आप पॉइंट आप और से देख लें, ये इसकी जो लाइट है ये चल रही है। अभी थर्मोस्टेट डालने से दोस्तों ये ऑटोमेटिक अपनी जगह पे इस्त्री को बंद ऑन करेगा। अब दोस्तों इसको हम लगा देते हैं ये अपनी जगह। ये वाला इसका लाइट वाला सिरा जो है हम ऐसे लगाएंगे क्योंकि इसके अंदर से लाइट शो होती है। दोस्तों इस्त्री को ऑटोमेटिक करने का यही तरीक़ाकार था, आपसे शेयर किया गया। जो भाई चैनल पे नए हैं वो चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबा दें ताकि मज़ीद आने वाली वीडियो आपसे शेयर होती रहे। अल्लाह हाफ़िज़।